दुनिया की सबसे महंगी कॉफी हाथी के गोबर से बनी होती है। एनपीआर की रिपोर्ट के मुताबिक हाथी के गोबर से निकले बीजों से ब्लैक आइवरी कॉफी बनाई जाती है, जिसके एक कप कॉफी की कीमत 4,200 रुपए है। लेकिन आपको पता है कि यह कॉफी आखिरकार कैसे बनती है? हाथी जब माइक्रोब्स और पत्ती खाते हैं तो सेलुलोज की वजह से उनके गोबर में निकले बीजों में मिठास जाती है। इसके बाद बीज का स्वाद कॉफी और चाय की तुलना में ज्यादा मीठा होता है। कॉफी को थाईलैंड के गोल्डन ट्रायंगल में एशियन हाथियों के गोबर से बनाया जाता है। करीब 33 किलोग्राम कॉफी बीन से 1 किलो ब्लैक आइवरी कॉफी बनाई जाती है।